अस्सलाम वालेकुम गाइज़, एक नई दिन एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज जिस प्रोडक्ट हम रिव्यू करने जा रहे हैं वो हमारे पास होगी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें हमारे पास जो है वो डिफरेंट जो है कैपेसिटी में। तो आज जो हमारे पास मॉडल होंगे वो तकरीबन हम जाएंगे प्राइस की तरफ। तो सबसे पहले हमारे पास प्राइस जो होगी वो मिनिमम से जाएंगे हम मैक्सिमम की तरफ। तो इसी तरह इनका आज हम जो है वो शॉर्ट रिव्यू करेंगे, इसकी जो प्राइस कास्ट है उसके बारे में आपको अपडेट करूंगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो। और आपको बताते चलें इसमें हमारे पास कुछ मॉडल हैं जिसमें ऑफ़र लगी हुई है, प्रोमो ऑफ़र लगी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले हम चलते हैं जो हमारे पास सबसे मिनी उसमें प्राइस में है। तो वो हमारे पास ये है जो मॉडल आप देख सकते हैं, हमारे पास जो वॉशिंग मशीन है वो आ चुकी है। अगर इसके मॉडल की बात की जाए, ये हमारे पास जो मॉडल है वो है जी 801269X मॉडल है। 8 kg की कैपेसिटी के साथ है। और इसकी जो हमारे पास प्राइस है, हायर की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जो आप देख सकते हैं, हायर की ब्रांडिंग है। हायर में जो हमारे पास मॉडल है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, 801269X इसका मॉडल है। और अगर इसकी प्राइस कास्ट की बात की जाए, जो इसकी प्राइस कास्ट है, वैसे तो इसकी जो प्राइस कास्ट थी वो थी 58। जैसे कि मैंने आपको बताया था, हमारे पास जो है वो प्रोमो ऑफर लगी हुई है। तो इसकी जो अभी प्राइस कास्ट आपको पड़ेगी वो मिलेगी आपको 52,000 की। तो बेहतरीन आपकी कैपेसिटी है 8 kg की। मैक्सिमम इसमें आपके जो पेयर होंगे वो 4 पेयर जो है इसमें आप वॉश कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी कैपेसिटी है। तो ज़्यादातर हम जो कस्टमर को रिकमेंड करते हैं वो यही करते हैं, अगर आपकी जो फैमिली है वो अगर स्मॉल है तो सबसे बेस्ट रहेगा कि आप स्मॉल के उस कैपेसिटी में जाएँ। उसमें आपका पानी का खर्चा कम होगा, सर्फ का खर्चा कम होगा, और इस तरह की जो इलेक्ट्रिक है वो भी ज़्यादा सेव करेगी। तो चलें चलते हैं जी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले हम चलते हैं जी इसके पैनल की तरफ। तो पैनल की तरफ चलते हैं जी। सबसे पहले भी अगर ब्रांडिंग की बात की जाए, जो हमारे पास ब्रांड है वो है जी हायर का। और आपको बताते चलूँ, हायर की जो हमारे पास ब्रांडिंग है काफ़ी अच्छी इसकी सेल है, और जो इसका फीडबैक है कस्टमर की तरफ से वो भी बेहतरीन है। तो बेफिक्र हो कि आप हायर की जो वॉशिंग मशीन है वो आप यूज़ कर सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। और अगर सेल के हिसाब से बात की जाए, जो हमारे पास वॉशिंग मशीन में सेल की जो एवरेज है, सबसे ज़्यादा जो सेल की वॉशिंग मशीन है वो है हमारे पास हायर की ही है। तो पैनल की तरफ चलते हैं सबसे पहले वीडियो की तरफ। जी, पैनल हमारे पास आ चुके हैं। हायर की ब्रांडिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। साइज़ पे आपको फुजी ऑटो रिस्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर ड्रम की बात की जाए, इसमें जो पिलो ड्रम है वो यूज़ किया गया है। ड्रम की तरफ भी चलते हैं जी। सबसे पहले पैनल की तरफ आते हैं जी। यहाँ में आपको पावर का बटन देखने को मिलेगा। स्टार्ट एंड पुश देखने जो बटन है वो भी आपको यहाँ देखने को मिलेगा। अगर प्रोग्राम की बात की जाए तो आप देख सकते हैं इसमें वॉश का, रिंस का, स्पिन का, टब ड्रायर का, नॉर्मल, सॉक, डिलीकेट, क्विक, तो तमाम ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिलेंगे। और इसमें भी आपको चाइल्ड लॉक जो है वो भी आपको देखने को मिलेगा। अगर वाटर लेवल की बात की जाए तो वाटर लेवल जो है वो आप इस पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ हमें जो है जी आपका जो मीन्स की जो आपकी टाइमिंग है वो आप यहाँ सेलेक्ट नहीं कर सकते। प्रोग्राम में आप जाएंगे, जो भी आपने जिस हिसाब से आपने जो ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट करेंगे, उसी हिसाब से वो जो टाइमिंग है वो आपकी ऑटो जो है उसी पे एडजस्ट हो जाएगी। तो ये हमारे पास आ गया इसका पैनल। तो अब चलते हैं जी इसके टॉप लिट की तरफ। तो टॉप लिट की आपको बताता चलूँ, ये हमारे पास जो इसका टॉप लिट है वो इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा। हालांकि जो हायर की वॉशिंग मशीन से आप में जाते हैं उसमें टॉप लिट आपको इस तरह की ग्लास में आपको देखने को मिलेगा, हाइड्रोलिक जैसे कि होता है उस टाइप का आपको देखने को मिलेगा। जबकि जो हमारे पास हायर का ये मॉडल था ये मिनिमम प्राइस में था। तो इस तरह का आपको जो टॉप लिट है वो आपको देखने को मिलेगा। तो इसका चले चलते हैं जी टब की तरफ। तो टब की तरफ हम चलते हैं जी। यहाँ हमें इसका पाउडर डिटर्जेंट जो डिस्पेंसर है वो आपको देखने को मिलेगा। इस पर आपका जो डिटर्जेंट है, मीन्स के जो सर्फ है वो आप इस पर यूज़ कर सकते हैं। इस पर आपने सर्फ पुट करके तो आपने इसे क्लोज़ कर देना है। तो आपको जो आपका सर्फ होगा वो आपका खुद ही लेगा अपने हिसाब से, जो भी आपकी प्रोग्राम में से जिस हिसाब से आपने सेलेक्ट किया होगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसमें जो ड्रम है वो पिलो ड्रम यूज़ किया गया है। ये आप देख सकते हैं जी, इस पे साइड पे इस तरह के पिलो ड्रम है जो आपकी वॉशिंग को काफ़ी बेहतर बनाते हैं। तो इसी के साइड पे हमें जो दो फिल्टर हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। इस टाइप का आपको जो फ़िल्टर है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा, जो कि इसके देख सकते हैं दो फिल्टर आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। तो फ़िल्टर का ये ऑप्शन है जी, कोई भी इसमें कपड़ों में आपका कोई भी कचरा वगैरह होता है वो आपका इसमें आके जमा हो जाता है, जिसे आप इजीली रिमूव करके इसमें से रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ हमें जो एसेसरी की बात की जाए, यहाँ हमें जो है वो एक आपको पाइप कनेक्टर मिलेगा, जो आप देख सकते हैं, जो आप वॉशिंग मशीन से कनेक्ट करके टैप से कनेक्ट कर देंगे, ताकि आपका जो पानी है वो आपका ऑटो लेती है, खुद ही आपको जो है आपका पानी जो है वो खुद ही लेती है। तो इसी के साथ आपको वारंटी कार्ड देखने को मिलेगा। अगर वारंटी की बात की जाए वॉशिंग मशीन में, तो जो हायर आपको वारंटी दे रहा है वो दे रहा है जी 10 ईयर मोटर की और 3 ईयर पीसीबी किट की। और मीन्स के इसके पैनल की जो है वो 3 ईयर की वारंटी है और 10 ईयर इसकी मोटर की वारंटी है, जो कि आप पूरे पाकिस्तान में इजीली क्लेम कर सकते हैं कहीं से भी। बेहतरीन इनकी सर्विस है, आउट क्लास इनकी सर्विस है। तो पल्सेटर की तरफ चलते हैं जी। पल्सेटर आप देख सकते हैं जी, काफ़ी बड़े साइज़ का जो पल्सेटर है वो आपको देखने को मिलेगा।
तो काफ़ी अच्छा जो है इसका पुलसेटर पावर है, तो बेहतरीन आपकी इसकी वॉशिंग है। और इसी तरह जी इसके टॉप की तरफ चलते हैं। वाटर इनलेट जो है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था, आज जो हमारे पास होगा वो हम मिनिमम से मैक्सिमम पे जाएंगे, बल्कि इसमें एक और मीडियम रेंज आती है। बेहतरीन जो सबसे मेरे हिसाब से हमारी शॉप पे जो टॉप सेल में मॉडल रहा है उसकी तरफ भी चलते हैं, फिर उस पर हम जाएंगे मैक्सिमम की तरफ। तो ये हमारे पास आ गई जी हायर की वॉशिंग मशीन। और मैं कहता हूँ जो हमारे पास शॉप की सबसे ज़्यादा हमारे पास सेल हुई है वो हमारा ये मॉडल था। बेहतरीन इसका फीडबैक है, कोई कंप्लेन वगैरह कुछ भी नहीं है। मीडियम कैपेसिटी के साथ है, 8.5 kg की ये है वॉशिंग मशीन। और मॉडल की बात की जाए तो मॉडल की भी ये आप देख सकते हैं जी 85826 मॉडल है, 85/826 ये हमारे पास हायर का मॉडल है। अब फुल लुक जो है वो आप चेक कर सकते हैं, बेहतरीन इसकी फिनिशिंग है, हाइड्रोलिक के साथ है, ये आप देख सकते हैं, ज़बरदस्त। तो इसी तरह चलते हैं जी पैनल की तरफ। तो जैसे कि इसका मॉडल था वो मैंने आपको बताया था, हायर में जो हमारे पास मॉडल है वो है जी 85/826 इसका मॉडल है। स्टार्ट पुश का बटन देखने को मिलेगा, प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा जिस पे आप वाटर लेवल है वो आप खुद सेलेक्ट कर सकते हैं। और वॉश टाइम जो है वो भी आप यहाँ सेट कर सकते हैं, ये भी ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिलेगा। प्रोग्राम की बात की जाए यहाँ भी आपको मिलेगा जी फ्लैश का, डीप क्लीन का, वूल का, डेलिकेट का, एयर ड्राई, क्विक स्पिन, हैवी, तमाम ऑप्शन जो है वो आपको इसमें देखने को मिलेंगे। इसकी साइड आपको पावर का जो बटन है वो भी आपको देखने को मिलेगा, फुजी ऑटो रिस्टार्ट, तो ये तमाम इसमें जो फीचर हैं वो दिए गए हैं। तो इसी तरह चलते हैं जिसके जैसे मैंने आपको बताया था इसका जो टॉप लिड है वो हाइड्रोलिक है, जो आपका ऑटो है जो है वो आपका क्लोज होता रहता है, बिल्कुल स्मूथ है। तो चलें जी, सबसे पहले यहाँ हमें हायर का वारंटी कार्ड देखने को मिल गया। वारंटी कार्ड जैसे मैंने आपको बताया था, हायर की तमाम ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में जो वारंटी है वो 10 ईयर मोटर की और 3 ईयर इसके पैनल की वारंटी है। तो सबसे पहले हम चलते हैं जी इसके डिटर्जेंट बॉक्स की तरफ। तो इसमें बेहतरीन जो चीज़ है, इसमें आपको दोनों ऑप्शन मिलते हैं, मीन्स के सॉफ्टवेयर और डिटर्जेंट। लिक्विड भी आप यूज़ कर सकते हैं और पाउडर भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, जो कि एक अच्छी बात है। और अगर इसमें बात की जाए फ़िल्टर की, यहाँ भी आपको जो दो फ़िल्टर हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। सेम आपको पाइप देखने को मिलेगा, पुल सेटर है, काफ़ी बड़े साइज़ का पुल सेटर है। और यहाँ भी हमें जो पीलो ड्रम है वो आपको देखने को मिलेगा, ये आप देख सकते हैं। और ये हमारे पास आ गया जी ग्लास आ गया, जो कि ट्रांसपेरेंट है। आपको जो भी आपका फीचर या प्रोग्राम यूज़ हो रहा होगा, मीन्स कि जो भी आपके कपड़े वॉश हो रहे होंगे वो यहाँ से आपको जो है वो आपको ईजी लुक जो है रहेगा। और ये है इसका आ गया जी हमारे पास वाटर इनलेट आ गया है। अगर इसकी लुक की बात की जाए, आप इसकी जो फुल लुक है वो आप चेक कर सकते हैं। तो ज़्यादातर हम जो कस्टमर को रिकमेंड करते हैं वो यही मॉडल करते हैं। बेहतरीन इसकी जो प्राइस है, अगर प्राइस की सबसे ज़्यादा जो इसकी ख़ास बात है वो इसकी प्राइस। अब इसमें जो हमारे पास थी, इसकी जो वैसे रिटेल चल रही थी वो 62 था, जैसे कि मैंने आपको बताया था जी हमारा सॉरी 62 नहीं था, इसका 68 था। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था जी, हमारे पास जो प्रोमो ऑफ़र है वो चल रही है, तो प्रोमो ऑफ़र में ये जो आपको मिलेगी ओनली 16,000 की। तो 60,000 की ये वॉशिंग मशीन आपको मिलेगी 8.5 kg में। बेहतरीन है, ज़बरदस्त है। और इसी तरह हम चलते हैं जी आगे, क्योंकि वीडियो हमारी काफ़ी लॉन्ग हो रही है, तो इंशाल्लाह वन बाई वन जो है तमाम मॉडल का जो है वो रिव्यू करेंगे। तो ये हमारे पास आ गई जी प्राइस में, मैक्सिमम प्राइस में आ गई है, ये आप देख सकते हैं जी। फ्रंट पैनल के साथ है, डेल के साथ है, तमाम ऑप्शन जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे इसके फ्रंट पे। अक्सर हमारे पास जो इसकी वॉशिंग मशीन आती थी उसका जो पैनल होता था वो यहाँ होता था, जबकि यहाँ जो पैनल इसका है वो टॉप पे दिया गया है। अब जो इसकी मेन चीज़ है वो है जी इसकी प्राइस। अगर प्राइस कास्ट की इसकी बात की जाए, जो हमारे पास इसकी प्राइस है वॉशिंग मशीन में हायर की, जो टॉप लोड हमारे पास वॉशिंग मशीन है, इसकी जो प्राइस है वो आपको मिलेगी 95,000 की, जो हमारी डेल के साथ है। हालांकि हायर ने एक और नया मॉडल लेके आया, बिल्कुल इसका पैनल जो है वो फ्रंट पे, पर उसमें आपको ये डेल देखने को नहीं मिलेगा। मीन्स कि ये आपका फीचर वाइज ज़्यादा है इस मॉडल में जो डेल के साथ है। इसमें जो लेटेस्ट मॉडल आया है उसकी जो प्राइस है वो आपको 85 जो है 85,000 की आपको मिलेगी, पर उसमें आपको ये डेल देखने को नहीं मिलेगा। इस तरह का सेम जो पैनल है, इस तरह का जो पैनल उस पर दिया गया है। जो फीचर वाइज लेटेस्ट है वो हमारे पास ये वाला मॉडल है। मॉडल जो हमारे पास है वो है जी 951678, जबकि जो इसमें इस पैनल में आपको देखने को मिलेगी उसमें S8 या S9 का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। जो इसका टेक्नोलॉजी वाइज लेटेस्ट है वो आपका 951678 मॉडल है, जो कि आपका डेल के साथ आएगा। अगर इसकी प्राइस कास्ट की बात की जाए, इसकी जो प्राइस कास्ट है ये आपको मिलेगी 95,000 की, क्योंकि ये हमारे पास जो है जी हायर का लेटेस्ट मॉडल था, काफ़ी अच्छी इसकी रनिंग थी। अगर इसके पैनल की बात की जाए, पैनल पे चलते हैं जी, आपको फंक्शन देखने को मिलेंगे, एयर ड्राई, टॉप ड्राई, चाइल्ड लॉक आपको देखने को मिलेगा। रिजर्व वाटर का जो ऑप्शन है वो भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। वाटर लेवल है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं जी। सॉक टाइम है वो भी आप यहाँ जो है एडजस्ट कर सकते हैं। रिंस आप देख सकते हैं, 1 रिंस, 2 रिंस, 3, 4, जितने दफ़ा आप इसे रिंस करना चाहें वो भी आपको ऑप्शन यहाँ देखने को मिलेगा। और स्पेंड जो टाइम है वो भी आप मैक्सिमम जो स्पेंड टाइम है वो 7 मिनट का दिया गया है। और
प्रोग्रेस की बात की जाए तो इसमें सॉक, वॉश, रिंस, स्पिन ये ऑप्शन आपको अलग अलग से देखने को मिलेंगे। और डेल की बात की जाए, डेल में जो हमारे प्रोग्राम है वो तमाम आ जाते हैं। कॉटन का, इको एक्सप्रेस, स्पोर्ट्स, वुल, हैवी, ड्रम क्लीन, बेबी केयर, टॉवल्स, ब्लैंकेट, डेलिकेट, सॉफ्ट वॉश, तो ये तमाम ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो बेहतरीन जो है इसमें फ़ीचर प्रोग्राम जो है इसमें दिए गए हैं। इसके साइड पे स्टार्ट एंड पुश का जो बटन है वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो चलें इसका जो टॉप लिड है वो ओपन कर लेते हैं। इसमें भी जो हमारे पास जो टॉप लिड है वो हाइड्रोलिक है, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी स्मूथ है। तो चलें जी, चलते हैं जी इसके टब की तरफ। तो टब की तरफ यहाँ हमें इसमें डिटर्जेंट जो है वो आपको सॉफ्टनर देखने को मिलेगा, दोनों ऑप्शन के साथ आपको देखने को मिलेगा, लिक्विड प्लस और पाउडर के साथ। तो अगर टब की बात की जाए, टब पे आप देख सकते हैं जिसमें जो खैर अपने तमाम मॉडल में जो ड्रम है वो पिलो ड्रम जो है वो यूज़ करते हैं। ये आप देख सकते हैं जी, बेहतरीन इसकी जो क्लॉथ वॉल्थ है, क्लॉथिंग वॉश है वो आपकी इसकी बेहतरीन है। और यहाँ भी हमें जो एसेसरी है वो इस तरह का जो वाटर इनलेट है वो आपको देखने को मिलेगा, पाइप कनेक्टर इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ भी हमें मैक्सिमम जो 2 फ़िल्टर हैं वो आपको देखने को मिलेगा। इसमें इसकी जो मोटर की आरपीएम है वो ज़्यादा है, जिसकी आपकी कपड़ों की जो वॉशिंग है वो काफ़ी बेहतर इससे बनाता है। अगर इसमें वारंटी की बात की जाए, जो हायर आपको इस मॉडल में वारंटी दे रहा है वो सेम दे रहा है, 10 ईयर मोटर की और 3 ईयर इसके पैनल की वारंटी दे रहा है, जो कि आपको पूरे पाकिस्तान में कहीं से भी ईज़िली क्लेम करवा सकते हैं। तो ये हमारे पास आ गया जी हायर का मैक्सिमम मॉडल, जो कि आपको 95,000 का मिलेगा। और अगर नॉर्मल रेंज की बात की जाए तो जो हमारे पास मॉडल था 8.5 केजी में 85826 इसका मॉडल है, ये आपको मिलेगा ओनली 60,000 का। और जो हमारे पास सबसे मिनिमम प्राइस में है 8 केजी में, हालांकि इसमें 7 केजी भी आती है, 7.5 भी आती है। जो हमारे पास 8 केजी में मिनिमम प्राइस में है वो आपको मिलेगा, ये हमारे पास आ गई है जी हायर की 52,000 की। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।